ناظرین آداب، لائیو فون ان پروگرام ہیلو ریڈی کا ایک تازہ شمارہ لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر۔ ناظرین، آپ جانتے ہیں کہ اس پروگرام کے ہر ایپیسوڈ میں کسی نہ کسی موضوع پہ بات ہوتی ہے، کسی نہ کسی ٹاپک پہ بات ہوتی ہے۔ کبھی کوئی ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے تو کبھی کوئی اسکیم ہوتی ہے جس پر ہم بات کرتے ہیں، اور کوشش کرتے ہیں کہ اویئرنیس جتنی زیادہ ہو اتنا بہتر ہے، اور جتنا ہم لوگوں تک پہنچ پائیں، جتنا لوگوں تک ہماری آواز پہنچ پائے وہ بہتر ہے۔ اور دوردرشن کی ہر بار کوشش یہی رہتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو پتہ چلے کہ سرکار کی طرف سے کیا سہولیاتیں ہیں جو لوگوں کے لیے رکھی گئی ہیں، جن کا فائدہ وہ اٹھا سکتے ہیں۔ ایک بہت اچھی اسکیم ہے جسے ہم کہتے ہیں PMSS، پرائم منسٹرز اسپیشل اسکالرشپ اسکیم۔ یہ اسکیم ہوتی کیا ہے، اس کا فائدہ کس کے لیے ہے، یہ کن کے لیے تیار کی گئی ہے، کون فائدہ لے رہے ہیں اس کا، اور کیا جو مستحق ہیں ان تک یہ اسکیم پہنچتی ہے یا نہیں پہنچتی ہے، آج اس پر بات ہوگی۔ جی ہاں، آج اس پر بات کرنے کے لیے ہم نے اسٹوڈیو میں دعوت دی ہے اس اسکیم کے کنسلٹنٹ، جو کہ جے اینڈ کے اور لداخ کو دیکھتے ہیں۔ نام ہے پروفیسر ڈاکٹر اجیت انگرال جی۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کا بہت بہت استقبال۔ تھینک یو سر۔ پروفیسر صاحب، سب سے پہلے آپ سے جاننا چاہیں گے، یہ جو اسکیم ہے یہ کب وجود میں آئی، کیوں وجود میں آئی، اور یہ اسکیم ہے کیا؟ بہت اچھا سر، یہ ایسا ہے کہ یہ اسکیم جو ہے، یہ ویسے میرا جو اپنا ماننا ہے دیٹ اسٹوڈنٹس فرام جموں کشمیر اینڈ لداخ دے آر سیکنڈ ٹو نن۔ یہ کہیں بھی کمپیٹ کر سکتے ہیں، کسی بھی فیلڈ میں ایکسیل کر سکتے ہیں۔ ان کو ایک تھوڑا سا چاہیے گائیڈنس، اور ایک ان کو سیلف ریگولیٹری میکانزم آف موٹیویشن چاہیے۔ تو اسی چیز کو دھیان میں رکھتے ہوئے کہ اسٹوڈنٹس فرام جموں کشمیر دے آر دا بیسٹ، ان کو ایک صرف سپورٹ سسٹم چاہیے۔ تو جے 2010 میں ایک بائی دا دین پرائم منسٹر آف انڈیا ایک کمیٹی بنائی گئی تھی، جس کی ریکمینڈیشن تھی، اور اس ریکمینڈیشن سے ایک اسپیشل اسکالرشپ اسکیم فار دا اسٹوڈنٹس آف جموں کشمیر اینڈ لداخ یہ بنایا گیا، جس کو پاپولرلی ہم پرائم منسٹر اسپیشل اسکالرشپ کہتے ہیں، PMSS۔ یہاں تک آپ نے دوسرا سوال پوچھا ہے کہ اس اسکیم کا مین پرپز کیا ہے۔ جی، پرپز یہ ہے کہ ہمارے بچے، جیسے میں نے پہلے بولا ہے، ان میں کوئی قابلیت کی کمی ہے نہیں ہے، اور وہ کمپیٹ کر سکتے ہیں، لیکن ان کو چاہیے کیپیسٹی بلڈنگ، جی ان کو چاہیے ایکسپوزر، ان بچوں کو چاہیے امپلائبلٹی کے اور چانسز، جی ان لوگوں کو، بچوں کو تھوڑا سا جو زندگی کا ایک سلیوا ہی ہوتا ہے، ایک تو وہ بورڈ کا اور یونیورسٹی کا سلیوا ہی ہے، ایک سلیوا آف لائف ہے، جی کیسے رہنا ہے، کیسے انڈر ڈفرینٹ سرکمسٹانسز سروائیو کرنا ہے۔ تو یہ ساری باتیں جو ہیں اس اسکیم کے تحت بچے کو ایک موقع ملتا ہے کہ وہ جا کے باہر اپنے ایجوکیشن کے تھرو، ہائر ایجوکیشن کے تھرو، یعنی کہ انڈر گریجویٹ کورسز کے تھرو ڈفرینٹ، اور اس میں ہر فیلڈ کا کورس ہے، اس کے تھرو وہ پڑھ کے اپنی لائف کا ایک اچھا کیریئر بنا سکے، اور وہ اس کے ساتھ ساتھ اپنی روزی روٹی تو کمائی کمائے، اور ایک اچھا امپلائر بن کے جموں کشمیر میں، لداخ میں، اور امپلائمنٹ کی اپرچونٹیز جو ہے وہ کریٹ کر سکے۔ اس مقصد سے یہ بچوں کو جو ہے یہ اسکیم جو ہے یہ لاگو کی گئی ہے، اور ابھی تک اس کا بہت اچھا رزلٹ ہے، کیونکہ ہر سال ایوری ایئر 5,000 بچوں کو اسکالرشپ ملتا ہے، ایوری ایئر 5,000 فریش اسکالرشپ بچوں کو ملتے ہیں، 5,000 اسکالرشپ، اور وہ پھر پڑھنے کے لیے اس کے لیے جاتے ہیں۔ اور بہت سارے بچوں کا اس میں ایسا ہوا ہے کہ جن کا بہت اچھا کیریئر بنا ہے، ان کا پلیسمنٹ ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ان کا مطلب پوری لائف کا جو ہے وہ پورا بدل جاتا ہے ان کا۔ تو یہ اسکیم کے بارے میں جو آپ نے پوچھا کہ آبجیکٹو کیا ہیں، میننگ کیا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، اگر اس اسکیم کی ہم بات کریں تو کون سی ایج گروپ کے لیے یہ اسکیم شروع ہوتی ہے، کس ایج سے یہ اسکیم شروع ہوتی ہے؟ بہت اچھا سوال ہے کہ ایک تو میں سب سے پہلے جو ہمارا دوردرشن ہے، جی ہیلو ڈی ڈی، تھینکس کرنا چاہوں گا پوری ٹیم کا، کیونکہ میں نے اس اسکیم میں دیکھا ہے کہ یہ ایک بہت بیسٹ اسکیم ہے، لیکن اگر کہیں کمی ہے تو اویئرنیس کی ہے۔ تو اس مادھیم سے مجھے لگتا ہے بہت سارے بچوں کو پتہ چلے گا، اور آنے والے سمے میں کوئی بچوں کو ایسی پرابلمس فیس نہیں کرنے پڑیں گی جہاں لیک آف نالج کے کارن پہلے بچوں نے فیس کی ہے۔ یہ جو ہے، یہ اسکیم جو ہے، یہ 10+2 پاس کرنے کے بعد، جیسے ہی بچے 12th پاس کرتے ہیں، یہ اس گروپ کے لیے اسکیم ہے، اور وہ پھر آگے ہائر اسٹڈیز کے لیے جاتے ہیں، یعنی کہ گریجویشن کے کورسز کے لیے جاتے ہیں، انڈر گریجویٹ کورسز جو ہوتے ہیں۔ اس میں ہمارے پاس کیا ہے، یہاں تک آپ اس کی ایلیجیبلٹی کی بات کریں گے کہ کون سا گروپ ہے، کیسے کرتا ہے، تو سب سے پہلے یہ ہے کہ جو بھی بچے اس کے لیے اپلائی کریں گے، ان کا جو اینول فیملی انکم ہے، اینول فیملی انکم فرام آل سورسز،
वो 8 लाख या 8 लाख से कम होना चाहिए. सो 8 लाख आर लेस देन रुपीज 8 लाख, ये होना चाहिए. नंबर टू, दूसरे नंबर पर उस बच्चे ने 10+2, चाहे उसने 10+2 किया हो या 10+3 डिप्लोमा किया हो, उस बच्चे ने जो भी 10+2 किया है या 10+3 किया है, वो उसने जम्मू कश्मीर और लद्दाख के ही किसी स्कूल में किया हो, मतलब दैट स्कूल जो है वो सिचुएटेड हो जम्मू कश्मीर और लद्दाख में, और उसका एफिलिएशन भले जेके बोर्ड से हो या CBSE से हो या जेके बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन से हो, लेकिन वो स्कूल जो है जम्मू कश्मीर लद्दाख में ही होना चाहिए. क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि बच्चे कहते हैं सर हमारा डोमिसाइल भी है, बाकी सब कुछ है, लेकिन 12th जो है वो हमने पास की थी महाराष्ट्र से, तो वो बच्चा इसके लिए एलिजिबल नहीं है. तीसरे नंबर पर बच्चे का डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए, जम्मू कश्मीर का लद्दाख का डोमिसाइल जो है वो उसके पास होना चाहिए. और चौथे नंबर पर जो भी जम्मू कश्मीर में रिजर्वेशन के रूल लगते हैं वही रूल इस स्कीम में भी लगते हैं. जो भी वहां SC ST SC BC जो भी रिजर्वेशन के रूल हैं वो यहां भी लगते हैं. तो इस तरीके से इस स्कीम में नंबर फोर्थ जो है फिफ्थ पॉइंट है वो ये है कि इस स्कीम के तहत बच्चे ने जिसने भी पढ़ना है उसको जम्मू कश्मीर से बाहर ही पढ़ने के लिए जाना है जी. तो बच्चा जम्मू कश्मीर से बाहर पढ़ने के लिए उसको पहले होना चाहिए, क्योंकि ये प्रश्न अक्सर पूछते हैं बच्चे कि सर हमें कहीं कश्मीर में कॉलेज में एडमिशन नहीं मिलेगी या जम्मू के किसी कॉलेज में एडमिशन नहीं मिलेगी. तो मैं ये उनको आपके माध्यम से क्लियर करना चाहूंगा कि बेटे स्कीम का मेन पर्पज ही यही है कि आप बाहर जाएं और वहां जाके आपको एक्सपोजर मिले और वहां जाके आपकी लैंग्वेज है, कल्चरल एक्सचेंज है, अकेडमिक कंपटीशन है, उन सारी चीजों को जाके आप कैरियर के बारे में, कैपेसिटी बिल्डिंग के बारे में, उन सारी चीजों के बारे में पता करें. तो इसलिए इस स्कीम के तहत बाहर ही जाना है. और उसके साथ साथ इस स्कीम का जो सबसे बड़ी बात है जो मैं आपको बताना चाहूंगा कि जितने वो बच्चे खास करके हमारे दूर दराज इलाके में हमारे बेटे बेटियां जो पढ़ाई में तो एक्सेल करते हैं, 99% नंबर ले लेते हैं, 100% ले लेते हैं, लेकिन उनके पेरेंट्स के पास उनको पढ़ाने के लिए पैसे नहीं होते जी. तो अच्छे इंस्टीट्यूशन की बात तो बात की बात है, वैसे ही आम जगह पढ़ाना भी उनके लिए मुश्किल होता है. और बहुत सारी हमारी बेटियां होनहार जो बहुत कुछ आगे निकल सकती थी और उनको फिर कई बार पढ़ाई छोड़ दी जाती है या उनकी शादियां हो जाती हैं या उनका कैरियर ही खत्म हो जाता है. इसी तरह हमारे बच्चे भी, कई बेटे भी जो है उनका भी ऐसा ही रहता है कि पेरेंट्स की फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं होने के कारण उनका कैरियर भी डगमगा जाता है. और इस स्कीम की सबसे अच्छी बात यह है कि उन बच्चों को दोनों किस्म की सपोर्ट मिलती है जी. इस स्कीम के तहत बच्चे को दो चीजें हैं, एक है अकेडमिक फीस और एक है मेंटेनेंस चार्जेस. अकेडमिक फीस जो है वो पैसा है जो जिसमें ट्यूशन फीस, यूनिवर्सिटी डेवलपमेंट फीस, एग्जामिनेशन फीस, एक बच्चा जब पढ़ता है किसी भी जगह बच्चा जब पढ़ता है तो उसको फीस देने पड़ती है जी. वो फीस गवर्नमेंट देती है, सबसे बड़ी बात ये जी. तो दिस इज द स्कीम ऑफ द जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन इंप्लीमेंटेड बाय द ऑल इंडिया काउंसिल फॉर टेक्निकल एजुकेशन, और वो जो इसको इंप्लीमेंट करते स्कीम के तहत पैसे जो हैं AICT कॉलेजेस के अकाउंट में क्रेडिट करती है. इसलिए बच्चे को कोई फी देने का इसमें, तो ये सबसे बड़ी बात है कि जो फी है वो वहां से ही उसको मिल रही है. नंबर टू, बच्चा जो अपना खर्चा करता है, अपना खर्चा करेगा क्या, हॉस्टल का मेस का खर्चा है, हॉस्टल का किराया है, ट्रांसपोर्टेशन का है, स्टेशनरी का है, बुक्स का है, या और उसके छोटे मोटे मिसलिनियस एक्सपेंसेस हैं, उसके लिए अगर बच्चा कॉलेज में ही पढ़ रहा है, ऑफलाइन क्लासेस पढ़ रहा है, कैंपस में रह रहा है, तो उसको पूरे साल का 1 लाख रुपया मिलता है, 1 लाख रुपीज उसको सपोर्ट मिलती है ताकि वो अपनी पढ़ाई का खर्चा उसमें से निकाल सके. तो इसलिए जो हमारे पास इस स्कीम का सबसे बड़ी बात यह है कि जो उसकी फी है बच्चे की वो भी गवर्नमेंट दे रही है, और खाने के लिए, हॉस्टल के लिए खर्चा भी गवर्नमेंट दे रही है. तो एक किस्म का अगर देखा जाए ये यूनिक स्कीम है जो स्पेशली जम्मू कश्मीर और लद्दाख के बच्चों के लिए बनाई गई है. ऐसी स्कीम देखने में कम ही मिलती है कि जहां पर बच्चे को इतना ज्यादा फाइनेंशियल सपोर्ट मिलती है. लेकिन इसके साथ एक और बात है जी, कि बच्चे को फाइनेंशियल सपोर्ट तो मिलती है मगर उसके साथ साथ इंडिया के बेस्ट इंस्टीट्यूशन में उसको एडमिशन भी मिलती है. फॉर एग्जाम्पल वो इंस्टीट्यूशन जो NAC के बेस्ट एक्रीडेशन है, NIRF है,
उनका नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क बहुत अच्छा है और एनबीए है, एक्रीडेशन हुआ है। बच्चे पूछते हैं ये क्या है बेटे, ये एनआरएफ और नैक का जो आप कह रहे हैं ये बेसिकली क्या होता है, ये असेसमेंट एजेंसी होती है जो देखती है कि क्या कॉलेज में पढ़ाई ठीक है कि नहीं, टीचिंग लर्निंग ठीक है, स्टाफ पूरा है, इंफ्रास्ट्रक्चर है कि नहीं, कैरिकुलम कैसा है, कैपेसिटी बिल्डिंग कैसी है और प्लेसमेंट कैसी है, इस तरह और बहुत सारी बच्चों की चीजें वो देखते हैं और उसी के हिसाब से वो इंस्टीट्यूशन का एक रैंकिंग करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया ये इतना डिटेल्ड इस पर डिस्कशन हमें पूरी इंफॉर्मेशन देने के लिए। इस पर और भी एक सवाल मेरे जहन में, वो मैं पूछना चाहूंगा, लेकिन उससे पहले हमारे से कॉलर जुड़े हैं, काफी देर से लाइन पर है, आइए कॉल ले लेते हैं जी। हेलो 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 हेलो, जो प्राइम मिनिस्टर स्कॉलरशिप स्कीम है ना जी, पहले तारुफ कराइए अपना। मेरा नाम है रियाज अहमद फ्रॉम छतरपुर अनंतनाग। रियाज साहब सवाल पूछें। जो स्कीम है क्या है, सिर्फ बीपीएल बच्चों के लिए है या बाकी बच्चों के लिए भी है? जी बहुत बहुत शुक्रिया। दूसरा सवाल ये भी, क्या सिर्फ अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए कर सकते हैं, पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए? बहुत बहुत शुक्रिया रियाज साहब कॉल करने के लिए। जो सवाल आपने पूछे हैं उनके जवाब आप प्रोफेसर साहब से सुन लीजिए। जी प्रोफेसर साहब, जहां तक आपका पहला सवाल है इसमें बड़ा क्लियर है कि ये उन बच्चों को ये स्कीम का फायदा मिलता है जिनकी फैमिली का एनुअल फैमिली इनकम फ्रॉम ऑल सोर्सेज रुपीज 8 लाख या 8 लाख से कम हो, 8 लाख या 8 लाख रुपए से कम हो, ये उन बच्चों को इसका बेनिफिट मिलता है, पहली बात। दूसरा जो आपने सवाल पूछा, बहुत अच्छा सवाल पूछा है और ये बच्चों को कंफ्यूजन भी रहता है, ये स्कीम में सिर्फ अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए जो है स्कॉलरशिप मिलता है। जैसे फॉर एग्जांपल इसमें जर्नल कोर्सेज हैं, जर्नल कोर्सेज के लिए भी स्कॉलरशिप मिलेगा, जैसे बीए, बीएससी, बीकॉम, बीबीए, बीसीए, बीकॉम ऑनर, बीएससी ऑनर्स, बीए ऑनर्स, इस तरीके के जो जर्नल कोर्सेज हैं उनको करने के लिए स्कॉलरशिप मिलता है। या फिर बच्चा जितने भी प्रकार की इंजीनियरिंग है और उसके साथ नर्सिंग है, फार्मेसी है, होटल मैनेजमेंट, केटरिंग टेक्नोलॉजी है, इसको हम प्रोफेशनल में लेते हैं, इसके लिए भी मिलता है। और इसी तरीके से एक बीडीएस और एमबीबीएस है या बीएएमएस है, उसी तरह के जो कोर्सेज हैं मेडिकल में आते हैं उसके लिए भी स्कॉलरशिप मिलता है। इसलिए ये जो स्कॉलरशिप है ये सिर्फ अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए है। अगर कोई बच्चा पीजी करना चाहे, पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहे, उसको ये स्कॉलरशिप नहीं मिलता है। अगर कोई बच्चा डिप्लोमा करना चाहे उसको ये कोर्स नहीं मिलता है। इसी तरह से कोई मैनेजमेंट कोटा से सीट निकाल के करना चाहे उसको ये स्कॉलरशिप नहीं मिलता है। तो ये उस तरीके से जो आपने दो सवाल पूछे थे, एक तो इनकम 8 लाख रुपया इसकी मैक्सिमम है, लिमिट है, और नंबर टू ये है कि ये सिर्फ अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए ही है। जी प्रोफेसर साहब, जो बच्चे इस स्कॉलरशिप को लेना चाहते हैं 10+2 के बाद ही वो एलिजिबल हो जाते हैं स्कॉलरशिप के लिए, कोई परसेंटेज कोई है हद कोई? बहुत अच्छा आपने क्वेश्चन पूछा है जी, बहुत अच्छी, ये बच्चों को क्लियर हो जाए, जितने भी बच्चे सुन रहे हैं, खास करके जो बच्चे आगे भी प्लान कर रहे हैं, तो ये बड़ा टाइमली प्रोग्राम किया है हेलो डीडी ने, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूजन रहता है और वो कहते हैं कि सर एडवांस में अगर बताया होता तो और अच्छा रहता। तो ये बड़ी अच्छी बात है कि आपने इनको आज बिल्कुल पहले ही बता रहे हो ताकि अभी इनको कोई प्रॉब्लम उसमें नहीं रहनी चाहिए। क्योंकि बेटे इस प्रोग्राम का इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि अच्छा टाइम है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जैसे अभी इस साल कोई 23,000 के करीब स्टूडेंट जो हैं, 23,600 एंड कुछ, इतने बच्चों ने रजिस्ट्रेशन कराई है। अब उसमें से कोई 19,000 के करीब ऐसे हैं जिन्होंने अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी कराई है। 2-3 हजार बच्चा वो रह जाता है जिनका टाइमली समय पर या तो उनका इनकम सर्टिफिकेट नहीं बना होता जी, या उनका डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं बना होता, या उनके बाकी डॉक्यूमेंट जो है पूरे नहीं होते। इसलिए ये मैं कह रहा था ये स्कीम जो है उसके हिसाब से ये टाइमली प्रोग्राम हो जाने से कम वो बच्चे अपने डॉक्यूमेंट्स को तैयार रखेंगे। जी तो इसलिए ये जो स्कीम है इसका सर ऐसा है कि जैसे एडमिशन होगी, जैसे अब ये साल तो गया, अब अगले साल जो एडमिशन होगी सपोज करो 23-24 सेशन के लिए होगी जी, सो 23-24 सेशन के लिए जो एडमिशन होगी उसके बिल्कुल प्रोसीडिंग जो 2 साल होंगे, यानी कि अगर 23-22 है तो जिस बच्चे ने 22-23 में 12th पास किया है जी, या 21-22 में पास किया है, यानी कि जिस बच्चे ने 22 और 23 में पास किया होगा वही बच्चा अगले साल 23-24 के लिए एलिजिबल होगा।
इसकी पहले नंबर एलिजिबिलिटी इससे देखते हैं, और इस वक्त जो एडमिशन हुई है अभी इस साल वो 22-23 के लिए हुई है, तो उसमें जिन बच्चों ने 2021 या 21-22 में 12th पास किया था वो बच्चे उसके लिए एलिजिबल थे। तो ये जो बच्चे हैं इसके लिए एलिजिबल हैं। और इसके जो आप पूछ रहे थे पैसे के मामले में भी, इसका बच्चों को स्कॉलरशिप क्या मिलता है, ये भी मैं आपको क्लियर कर दूं कि जो बच्चे बीए बीएससी बीकॉम करते हैं उसके लिए उनको 30,000 रुपीज पर एनम जो फी है उसकी, जहां भी वो बच्चा एडमिशन लेता है 30,000 रुपीज तक उसका जो फी है वो गवर्नमेंट देती है। और अगर वो प्रोफेशनल कोर्स करता है, मतलब नर्सिंग करता है या उसका वो इंजीनियरिंग करता है, होटल मैनेजमेंट कैटरिंग टेक्नोलॉजी करता है, बी फार्मेसी करता है, तो उसका 1,25,000 पर एनम है मैक्सिमम लिमिट। और अगर वो मेडिकल करता है एमबीबीएस बीडीएस तो उसका जो मैक्सिमम लिमिट है वो 3,00,000 रुपीज पर एनम है। अब देखिए कि अगर किसी बच्चे का सीट निकल जाए और 5 साल का कोर्स हो और 3,00,000 रुपया उसको पर एनम गवर्नमेंट का मिले तो 15,00,000 रुपीज कितनी बड़ी स्कीम है हमारी गवर्नमेंट की प्यारे बच्चों के लिए, खासकर उन बच्चों के लिए जो जम्मू कश्मीर और लद्दाख के बड़े होनहार बच्चे हैं लेकिन पेरेंट्स के पास इकोनॉमिक सपोर्ट नहीं है, तो ये उन बच्चों को मिलता है। इसके साथ में थोड़ा सा एक पॉइंट क्लियर कर दूं क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वो सर ऐसा है कि ये जो बीए बीएससी बीकॉम है या इंजीनियरिंग है या ये वाले कोर्सेज हैं इसमें बच्चे को एडमिशन भी मिलती है और स्कॉलरशिप भी मिलता है, लेकिन ये जो बीडीएस एमबीबीएस है ये थोड़ा डिफरेंट है जी। इसका डिफरेंट इस तरीके से है कि बच्चा रजिस्ट्रेशन कराएगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराएगा, रजिस्ट्रेशन करा के डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगी उसकी, उसके बाद वो लिखेगा कि मैं नीट के जो उसका एडमिट होगा कार्ड या जो उसका नीट का एप्लीकेशन फॉर्म होगा उसका रेफरेंस देगा कि मैंने नीट का किया हुआ है, क्योंकि उसके लिए जरूरी है। तो इसलिए वो बच्चा जो है जो नीट का करेगा उसने बीडीएस और एमबीबीएस या बीएमएस उसने सीट अपने लेवल पे खुद निकालनी है, रजिस्ट्रेशन करेगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेगा, लेकिन सीट वो खुद निकालेगा। जो बीडीएस की काउंसलिंग चलती है डिफरेंट यूनिवर्सिटीज करती हैं या एम्स का है उनका, वो अप्लाई करेगा, क्वालिफाई करेगा और उनको वो क्वालिफाई करके सीट निकालेगा, और जैसे वो सीट निकालेगा वो एआईसीटी को रिपोर्ट करेगा, और जो जो सीट निकालता जाएगा वो रिपोर्ट करता जाएगा, जितने बच्चे रिपोर्ट करेंगे उसमें से जो 100 स्टूडेंट जी 12th के नंबर के हिसाब से टॉप पे होंगे उनको ये स्कॉलरशिप मिलता है। ये सारे पेरेंट्स और बच्चे अच्छी तरह सुन लें कि बीडीएस और एमबीबीएस का बीएएमएस का इस तरीके से स्कॉलरशिप मिलता है, क्योंकि कई बार बच्चे कहते हैं कि सर हम चॉइस फिलिंग कर रहे हैं लेकिन वहां पर हमें बीडीएस और एमबीबीएस के कॉलेज नजर नहीं आ रहे, उनको नहीं नजर आएंगे क्योंकि उन्होंने उसकी एडमिशन सीट जो है उसकी खुद निकालनी है। तो ये उसमें एक बात है कि जहां पर बच्चे को इनके लिए उसको सीट अपनी निकालने के लिए उसकी तैयारी उसको खुद करने पड़ती है जी। इसका मतलब कुल मिला के बीडीएस और एमबीबीएस के लिए आपने एंट्रेंस के थ्रू जो नीट होता है नीट के थ्रू आपने अगर क्वालिफाई कर लिया, आपको कहीं पर सीट मिल गया, वहां के खर्चे जो उठाने हैं वो आपके स्कॉलरशिप से खर्चे मैनेज हो जाएंगे, पहली बात। दूसरी बात जो आपने कही कि एक बच्चा जो मान लीजिए अगले सेशन के लिए इस स्कीम में आना चाहता है वो पहले 3 साल, यही शायद मैं सही बोल रहा हूं कि मान लीजिए 2022-23 के लिए एडमिशन है तो दैट मींस वो बच्चे ने 2021-22 या 2021 में अपना 12th पास किया हो। वेरी गुड, बहुत अच्छा। तो ये 3 साल उसके पास हैं, इन 3 सालों में अगर उसने 12th पास किया है उसके बाद वो इसके लिए एलिजिबल होता है। अब अगर कोई बच्चा 4 साल पहले किया हुआ है 12th वो एलिजिबल नहीं है। सर इस स्कीम का आपने बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट पूछा है, 3 साल नहीं इसमें 2 साल ही है। अच्छा ठीक, इसमें सिर्फ जिस साल एडमिशन हो रही हो उससे पीछे 2 साल, फॉर एग्जांपल अभी 22-23 की है जी, अब अगले साल जो है 23-24 की होगी जी, जिस सेशन में भी एडमिशन हो रही है उसके बिल्कुल पीछे वाले 2 साल उसके लिए एलिजिबल है। तो ये आपने बड़ा इंपॉर्टेंट पूछा है पॉइंट, क्योंकि बहुत सारे बच्चों की ये दिक्कत आती है कि 4 साल पहले 5 साल पहले 12th कर रखी है, उनको इसका चांस नहीं मिलता क्योंकि उनको अपने टाइम का वो चांस जो है मिल चुका होता है जी। तो इसलिए हमारे पास इसमें जैसे मैंने आपको बताया कि जो स्कॉलरशिप मिलता है कितना कितना पैसा मिलता है जी। और उसके साथ साथ सर
एक जो फी होती है, एक तो AICT ने फिक्स किया 30,000, 125, 3 लाख, एक साथ साथ में हर स्टेट और यूटी में एक कमेटी होती है जिसको कहते हैं फी फिक्सेशन कमेटी, बिल्कुल फी रेगुलेटरी कमेटी, वो भी रेगुलेट करती है। इसलिए जो उसने बताया हो कि फीस के कंपोनेंट ये होंगे, इतना होगा, जैसे एक गवर्नमेंट है किसी स्टेट में, उन्होंने 24,000 ही फिक्स किया हुआ है, तो ऐसे हर जगह पे एक फी फिक्सेशन कमेटी है, उसको भी देखा जाता है, जो जो कुछ उन्होंने रिकमेंड किया है वो भी फीस में डाल दिया जाता है। और इस माध्यम से मैं उन बच्चों को बताना चाहूंगा जिनका एडमिशन होता है और वो एग्जामिनेशन फीस अपने से देना पड़ता है उनको, भाई एग्जामिनेशन फीस जो है वो AICT की तरफ से मिलती है, नर्सिंग के बच्चे हैं उनका SNA का फीस भी गवर्नमेंट की तरफ से मिलता है। तो आपको, जैसे मैं कह रहा हूं कि ये प्रोग्राम इसलिए अच्छा, मैं बार बार कह रहा हूं, बहुत सारे बच्चों को इसके बारे में जानकारी नहीं है, जेब से पैसे खर्च करते हैं, तो आपको पूरी अवेयरनेस होनी चाहिए, स्कीम जो है गवर्नमेंट ने आपके लिए बनाई है, इसलिए अगर आप उसके बारे में जानकारी नहीं रखोगे तो जो पैसा आपको गवर्नमेंट की तरफ से मिलना था वो फिर आप अपनी जेब से देते हैं जी। इसमें हमारे पास जो जनरल कोर्स है, जो BA BSc BCom BBA वाला बोला, उसके लिए 2070 सीट्स हैं, 2070, और जो इंजीनियरिंग वाले कोर्सेज हैं, इंजीनियरिंग के कोर्सेज हैं और जो प्रोफेशनल कोर्सेज हैं, चाहे नर्सिंग है, फार्मेसी है, होटल मैनेजमेंट, कैटरिंग टेक्नोलॉजी है, उसके लिए जो टोटल सीट्स हैं वो है 2830, और जो मेडिकल वाले हैं BDS MBBS, उसके लिए जो टोटल सीट्स हैं वो है 100। इस तरीके से 2070, 2830 और 100 का अगर हम टोटल करें तो ये हर साल बन जाती है 5000 सीट्स। तो 5000 सीट्स का स्कॉलरशिप मिलता है। और मैं इस वक्त ये थोड़ा ऐड कर दूं, बच्चों को बताना चाहूंगा, क्योंकि इस वक्त बहुत क्रूशियल पॉइंट है इस वक्त बच्चों का, कि अब क्या है कि जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं इंडिया में, उन्होंने BA BSc BCom के लिए, जैसे आपका दिल्ली यूनिवर्सिटी भी है, इन्होंने जनरल कोर्सेज के लिए रखा है कि बच्चे ने 12th, देखो बेटे जो बच्चे सुन रहे हैं खास करके दूर दराज इलाके के बच्चे, आजकल कई चीजों के ना थोड़ा सिस्टम भी बदल गया है। जैसे हमारा पहले क्या होता था, 12th में ही लगे रहते थे कि 12th में नंबर आएंगे उसी से सारा कुछ होगा जी। आज आपको अगर 12th के अच्छे नंबर हैं, लेकिन अगर आपको सेंट्रल यूनिवर्सिटी में लेना है एडमिशन, तो आपको कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस करना पड़ेगा जी, आपको CUT का क्लियर करना पड़ेगा, उसको क्वालिफाई करना पड़ेगा, और वहां अपने लेवल पे वो आपको जो क्वालिफाई करेंगे, जो उनका एलिजिबिलिटी होगी, वो बराबर उसके हिसाब से आपको एडमिशन देंगे। इसी तरह के से अगर कोई बच्चा जो है वो NIT में या IIT में एडमिशन लेना चाहता है, तो उसको JEE का एग्जाम जो है क्लियर करके आना, JEE मेन करेगा तो NIT में जाएगा, एडवांस करेगा IIT में जाएगा, तो पढ़ाई कैसे बन गई है, 12th तो है ही है लेकिन उसके साथ साथ फिर आपने JEE है जी, आपके साथ 12th तो है ही है, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज के जाने के लिए उसके साथ CUT है जी। तो हर चीज का, जैसे आप फॉर एग्जाम्पल लॉ है, लॉ भी अगर आप करना चाहो तो हमारे कोई 20-24 के करीब इंडियन नेशनल लॉ यूनिवर्सिटीज हैं पूरे इंडिया में जी। उसमें अगर आपको एडमिशन लेनी है तो क्लैट क्लियर करना पड़ता है, आर्किटेक्चर का करते हो तो नाटा क्लियर करना पड़ता है, बिल्कुल BDS MBBS करना है या नीट क्लियर करना है, तो उसका नीट क्लियर करना है। तो मेरे प्यारे बच्चों, अभी जो मैं आपको ये बताना चाहता हूं इस माध्यम से, कि आप कंपिटेंट बहुत हैं, इंटेलिजेंट बहुत हैं, हर एग्जाम क्लियर करके भी आप दिखाते हैं, और पिछले 2 सालों में तो बच्चों ने तो बहुत इतना अव्वल मार्क्स ला के दिए हैं कि आप 100% को टच करने, अगर आप 99 वाले को देखते हैं उसी में 99 निकल आते हैं, तो अच्छी बात है। लेकिन उसके साथ साथ हमें वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए भी तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि मुझे बड़ा दुख होता है कि जब बच्चों को इन चीज़ों के बारे में नहीं पता होता, तो आज एक बच्चा रह गया क्योंकि अब वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी में, यानी कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं ले पाया, बच्चे के नंबर 98.6% हैं लेकिन नहीं ले पाया, क्योंकि उसको ये पता नहीं था कि मैंने CUT का पेपर देना है। ठीक है, हम तो कहते हैं उसको पता होना चाहिए, तो वो हम भी बोलते हैं, लेकिन कई बार बच्चे ऐसे इलाकों में होते हैं नहीं भी पता चलता है। तो ऐसे ऐसे बच्चों को जो है अवेयरनेस की कमी है, जानकारी की कमी है, तो वो चीजें जो हैं उस पर हम फोकस करते हैं कि काश हम सारे बच्चों तक ये मैसेज पहुंचा पाए। और मैं समझता हूँ ये सबसे अच्छा माध्यम है, आज सारे बच्चों को इसके बारे में पता चल रहा होगा और वो इसके लिए जरूर अप्लाई भी करेंगे, तैयारी भी करेंगे और सारे डॉक्यूमेंट्स तैयार करके रखेंगे, ताकि उनको आने वाले समय में कोई प्रॉब्लम ना जी। प्रोफेसर साहब, आपने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि
انڈر گریجویٹ کورسز جیسے ہیں جس میں ہمارا بی اے بی ایس سی بی کام ہے تو اس کے لیے اسکالرشپ ہے 30,000 روپے, ایڈمیشن آپ کروا دیتے ہیں اور اب کسی کالج میں ایڈمیشن ہو گیا اور وہاں کی سالانہ فیس جو ہے وہ 24,000 یا 25,000 روپے ہے, آپ 30,000 روپے کی اسکالرشپ دیتے ہیں, کیا آپ کالج کو 30,000 روپے پے کریں گے یا آپ اسے 25 ہی پے کریں گے؟ پہلی بات, آپ کسی کالج کی فیس 30 سے نہیں, 30 کی جگہ 35,000 ہے تو وہ کیسے مینج ہوگا؟ جو بڑا شاہ آپ نے سوال پوچھا ہے, تقریباً یہ بچوں کا کوشچن ہے, بہت سوال پوچھتے ہیں بچے آج کے کاریکرم میں, تقریباً جو بچوں نے کوشچن پوچھنے ہوتے ہیں وہ آپ چل رہا ہے تو بڑا اچھا لگ رہا ہے مجھے. بات ایسی ہے کہ یہ 30,000 میکسیمم لمٹ ہے جی, اگر کسی کالج کا فی جو ہے 20,000 ہے تو اس کو 20 ہی ملے گا. رائٹ, کئی بار بچے کہتے ہیں سر آپ نے 30 کہا تھا تو باقی 10 جو ہیں اس کا کیا ہے؟ وہ ایسا کچھ نہیں ہے, اس کا میکسیمم لمٹ ہے 30,000 روپیز پر این. جی, تو سپوز اگر فی جو ہے کالج کا وہ 20,000 ہے تو 20,000 گورنمنٹ دے گی, باقی 10,000 کا کچھ لینا دینا نہیں ہے. نمبر ون. نمبر ٹو, بہت اچھا سوال آپ نے پوچھا ہے, ایڈمیشن بھی دو طرح سے ہوتی ہے. اس اسکیم کی, یہ جو پرائم منسٹر اسپیشل اسکالرشپ اسکیم کی, جو مجھے سب سے اچھی چیز لگتی ہے اور وہ یہ ہے کہ اس میں جو سپر نیومری سیٹس ہوتی جی, وہ ایسا ہے, سپوز کرو سر کسی ایک کالج کی اپنی جو انٹیک کیپیسٹی ہے جی, سپوز کرو بی کام کے لیے 40 سیٹس ہے, تو وہ جو ان کی 40 سیٹس ہیں بی کام کے لیے, اس کے لیے اگر وہ چاہے ریٹن ٹیسٹ لیں, انٹرویو لیں, سی یو ٹی کا بیس دیکھے, کچھ بھی بنائے, سینٹرل یونیورسٹی ہے کوئی بھی, تو جو سینٹرل یونیورسٹی اس کے لیے بنائے گی اس کے لیے پورے آل انڈیا لیول کا کمپٹیشن ہوگا جی. ان 40 سیٹس کے لیے بی کام ہے, 40 سیٹس کے لیے پورے آل انڈیا کا کمپٹیشن, باہر کے لوگ بھی اپلائی کریں گے جی, اور کئی بار اس کا کٹ آف 99 بھی جاتا ہے, 100 بھی جاتا ہے جی. لیکن اسی کالج نے سیم کورس کے لیے 2 یا 4 سیٹس پی ایم ٹرپل ایس میں ایکسٹرا دی ہیں, سپر نیومری سیٹس, اور ان 2-4 سیٹس کے لیے جہاں بھی دی ہیں, کہیں 10 ہیں, کہیں 2 ہیں, کہیں 4 ہیں, الگ الگ ہیں, ان جگہوں پہ جو انہوں نے دے رکھی ہیں اس کے لیے کمپٹیشن صرف جموں کشمیر اور لداخ کے بچوں بیچ میں ہے. ٹھیک, اس لیے جہاں وہ 99 ہوتا ہے جی, یہاں 82 والا بھی سیٹ مل جاتی ہے جی. یہ اس کی سب سے بڑی خوبصورتی ہے. نمبر ٹو, دوسرے نمبر پر, تو جیسے بچے نے رجسٹریشن کرائی, ڈاکومنٹ ویریفیکیشن کروائی, اور اس کے بعد اس کا ایک آپشن کھل جاتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں چوائس فیلنگ کا. جو چوائس فیلنگ کا کھلتا ہے وہ کیا ہے کہ اس کو ایک کالجز کی لسٹ نظر آتی ہے, سارے کالجز سے ویلنگنیس لی جاتی ہے, دوز کالجز ہو آر انٹرسٹڈ کہ بچوں کو پڑھائیں گے, اور ان کو یہ کنڈیشن ہوتی کہ اسی فیس پہ پڑھاؤ گے جی, نہ بچے سے ایکسٹرا مانگو گے جی, اور نہ ہی اے آئی سی ٹی دے گی جی. تو وہ والے جو ایگری کرتے ہیں تو ان کو لسٹ آ جاتی ہے ان کی, اس لسٹ میں سے بچہ سلیکٹ کرتا ہے کورسز, پھر اس کی جو میرٹ ہے اور جو اس نے کورس چنا ہے اور جو اس کے سبجیکٹ ہیں جی, یہ سارا کمبینیشن کے حساب سے بچے کا سلیکشن ہوتا ہے. تو جو اس طریقے سے بچہ چنے گا نا سر جی, یا چوائس فیلنگ سے, اس کا فیس چاہے کالج کا 2 لاکھ ہو ہے نا, 50,000 ہو, اس کا وہ جو 30,000 ہے وہی رہے گا, اس کو ایکسٹرا کچھ نہیں دینا, کچھ نہیں پڑھنا. ونڈرفل, بہت خوب. لیکن اگر کوئی بچہ دوسرا بھی چانس اس کو دیا ہے کہ جو بھی, جیسے فار ایگزامپل تو جے ای پاس کر, نکال, کوالیفائی کر, اور آپ این آئی ٹی اور آئی آئی ٹی میں سیٹ نکال, یا کوئی اور سینٹرلی فنڈیڈ انسٹیٹیوشن آف نیشنل امپورٹینس اس میں سیٹ نکال, اور اس میں آپ اپنے لیول پہ ایڈمیشن لے لو, ادھر رجسٹریشن ڈاکومنٹ ویریفیکیشن کرا لو, تو آپ کو اسکالرشپ تو ملے گا, لیکن 30,000 سے اگر زیادہ ہوگا وہ آپ نے خود دینا ہے. اوکے, تو آن یور اون میں ایکسٹرا دینا پڑتا ہے جی, لیکن یہاں پہ جہاں تک سیڈ نکالنے کی بات ہے چوائس فیلنگ سے جی, وہاں پہ آپ کو فیس سے کوئی لینا دینا نہیں, گورنمنٹ بیئر کرے گی سارا, گورنمنٹ پے. بہت خوب. یہ جو ہم ابھی ہم بات کر رہے ہیں یہ اسکالرشپس کے بارے میں, کچھ کورسز ایسے ہیں آج کل, جیسے ہم سینٹرل یونیورسٹیز کی بات کریں, کلسٹر یونیورسٹیز بن چکی ہیں, گورنمنٹ آف انڈیا نے بہت کوشش کی ہے کہ ایجوکیشن کو اور زیادہ بڑھاوا دیا جائے, تو وہاں پر بہت سارے کورسز ہیں جہاں پر بچوں کے ایڈمیشنز آج کل انٹیگریٹڈ کورسز میں ہو جاتے ہیں. اب انٹیگریٹڈ کورس میں ان کا یو جی بھی ہوتا ہے اور پی جی بھی ہو جاتا ہے, تو یہ انٹیگریٹڈ کورس میں ایڈمیشن ہوا ہے کیا وہ اس میں کور ہوگا؟ جیسے ہمارے بچے لا کا کرتے ہیں جی, بی اے ایل ایل بی, بالکل, تو 5 سال کا ہی کرتے ہیں, بالکل, تو ان کا اگر 5 سال کا کورس ہے تو 5 سال اسکالرشپ ملے گا.
ओके ठीक है, लेकिन उनके लिए जो है एलिजिबिलिटी जो है वो देखना जरूरी है जी। जैसे उसके लिए क्लैट करना है तो वो क्लियर करना चाहिए जो उसकी क्वालिफिकेशन। हाँ एक बात और बताऊं कि इसमें जब भी एडमिशन में बच्चा जाता है, देखो बेटे थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट्स करने पड़ती हैं हर जगह पर ना, एलिजिबिलिटी देखनी चाहिए। क्योंकि अभी एक बच्चा था वो वापस आ गया 2-3 महीने पढ़ने के बाद नर्सिंग का, फार्मेसी का, क्योंकि उसको ये बताया गया कि जब यूनिवर्सिटी में आपके डॉक्यूमेंट गए थे तो उन्होंने कहा कि ये बच्चा आज इसलिए एलिजिबल नहीं है क्योंकि इसका जो एज है वो 17 ईयर से कम है। तो चाहे एज हो या अगर कोई आप ऑनर कोर्सेज करना चाहते हैं और उसमें उन्होंने आपसे मैथ मांगा है वो देखना पड़ता है। तो ये जो एलिजिबिलिटी है कि आपसे क्या मांग रहे हैं उस बात के आपने उसके बारे में ध्यान रखना है जी। इसके साथ मैं 2-3 बातें और जोड़ दूं साथ में। एक तो ये है बच्चों को कि आपने ये सर्टिफिकेट्स बना के रखने हैं और उसके साथ साथ बच्चों को अपना बैंक अकाउंट भी खुलवा के रखना है। बैंक अकाउंट जो है वो ज्वाइंट बैंक अकाउंट नहीं होना चाहिए, बच्चे के अपने नाम का होना चाहिए और माइनर नहीं होना चाहिए, नो फ्रिल अकाउंट नहीं होना चाहिए। ये नहीं है कि कभी 100 जमा कराया था ₹100 तो बस तब से वही पड़ा है और डेड पड़ा है अकाउंट, वो नहीं। अगर आप माइनर हैं आप स्टूडेंट अकाउंट खुलवा सकते हैं, जैसे ही हैप्पी बर्थडे होता है तो अपना बड़े हो जाते हैं 18 का तो आप अपने नाम पे अकाउंट भी ले सकते हैं, तो कोई ऐसी दिक्कत है नहीं। लेकिन वो अकाउंट आपके पास जो है वो ऑपरेशनल होना चाहिए, फंक्शनल होना चाहिए। और उसके साथ साथ क्योंकि ये पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम में पेमेंट आती है DBT के थ्रू, इसलिए उसमें आधार सीडेड होना भी जरूरी है जी। तो इसलिए बच्चों को अपना आधार जो है वो भी देखना चाहिए, खाली आधार होना ही जरूरी नहीं है, आधार एक्टिव भी होना चाहिए। तो इसलिए एक्टिव हो और बैंक के साथ उसके साथ जुड़ा हुआ हो, इस तरीके से जाके बच्चे का बैंक अकाउंट का भी जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंट रहता है। और नंबर टू, बच्चों को शुरू से देखना चाहिए, कई बार उनके फादर के नाम पर मिस्टेक रहती है स्पेलिंग की, मदर के नाम पर रहती है, बोर्ड के नाम पर रहती है, रोल नंबर पर रहती है, कई ऐसे छोटे छोटे मिस्टेक्स होती हैं जो बच्चे का फिर लास्ट में प्रॉब्लम क्रिएट करती है। इसलिए अगर किसी की कोई स्पेलिंग मिस्टेक या नाम का हो उनको वो पहले पहले उसको ठीक करा लेना चाहिए, ताकि बहुत सारे बच्चों का उधर से लास्ट डेट हो रही होती है, उधर से वो रो रहे होते हैं कि सर हमारा ये नहीं हो रहा वो नहीं हो रहा। तो उन बातों को बेटे अवॉइड करने के लिए अपने डॉक्यूमेंट जो है ना वो पहले तैयार करके रखने चाहिए, ताकि किसी प्रकार की आपको इसमें कोई दिक्कत ना आए। और खासकर मैं उन बच्चों को भी अपील करना चाहूंगा, प्यार से समझाना चाहूंगा, एडवाइस करना चाहूंगा कि जो एडमिशन तो लेते हैं लेकिन फिर जाते नहीं है, तो अगर 400-500 बच्चा जो है 400-500 स्टूडेंट एडमिशन लेके जाएगा नहीं, तो बेटे अगर नहीं जाना था, अगर आपको लगता है कि मैं वहां नहीं रह सकता नहीं जा सकता तो नहीं करो ना, ताकि जो वो 400-500 सीट है वो किसी और गरीब को आगे वाले को मिल जाएगी, बिल्कुल, जो लोअर मेरिट वाले थे। तो इसलिए इन बातों का भी ध्यान रखना चाहिए। और इसका जो प्रोसेस है सर, अभी क्या है इसके जो स्टेप्स हैं जी, तो सबसे पहले अभी जैसे ही अभी शुरू होगा अगले साल का, तो उसमें क्या होता है रजिस्ट्रेशन सबसे पहले ओपन होती है। रजिस्ट्रेशन जैसे ही ओपन होती है उसके बाद बच्चा रजिस्ट्रेशन का फॉर्म भरता है जिसमें उसका अपना नाम, पेरेंट्स का नाम वगैरह सारा दिया होता है, कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी, फोन नंबर आपने अपना देना है, क्योंकि उसमें जो मैसेज आएंगे, कई बार बच्चे क्या करते हैं किसी दूसरे का नंबर इस्तेमाल करते हैं जी, मैसेज उसको आ रहे होते हैं, बच्चे को पता ही नहीं चलता और फिर वो रह जाता है। इसी तरह कई बच्चे अपनी ईमेल आईडी जो है उसका पासवर्ड किसी से शेयर कर देते हैं और कई बार फिर उसका नुकसान भी भुगतते हैं बच्चे। इसलिए उन चीजों को आपने खास करके पर्टिकुलरली इन चीजों का ध्यान रखना है, ताकि कोई उस प्रकार से कोई उधर प्रॉब्लम ना हो सके। उसके साथ साथ बच्चों का क्या है कि जैसे ही वो करते हैं फिर उनकी एक एप्लीकेशन फॉर्म आ जाता है, एप्लीकेशन फॉर्म में वो अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन देते हैं, अकेडमिक इन्फॉर्मेशन देते हैं, जो उनकी क्वालिफिकेशन की इन्फॉर्मेशन होती है, एड्रेस है अपना, वो सारा उसके बारे में इन्फॉर्मेशन अपनी देते हैं। उसके बाद जब वो इन्फॉर्मेशन दे देते हैं उनको हर जगह मैसेज आता है कि यू आर सक्सेसफुली रजिस्टर्ड या आपका ये हो गया, लेकिन याद रखना सबमिट भी करना है। आप गाड़ी पे बैठ जाओगे गाड़ी चलेगी नहीं तो पहुंचोगे नहीं, इसलिए अगर आपने इन्फॉर्मेशन भरी है तो सबमिट भी करना है। तो जैसे ही आप सबमिट करते हैं तो फिर आपका नेक्स्ट स्टेप जो है वो खुल जाता है चॉइस फिलिंग का। चॉइस फिलिंग में आपको डिफरेंट कॉलेजेस हैं कि मेल कॉलेज है कि फीमेल कॉलेज है, नॉर्थ में है कि साउथ में है, ठीक है, तो कौन सा का हॉस्टल है बॉयज का कि गर्ल्स का है, जितनी उसके इंफॉर्मेशन है
डिफरेंट फिल्टर लगा के आपको मिलती हैं और आप कॉलेज सेलेक्ट करते हैं। कोई भी बच्चा 200 से लेके 500 तक 1000 तक 600 तक 200 तक कॉलेज सेलेक्ट कर सकता है। ये उस पर डिपेंड करता है कि उसको लगता है मेरा मेरिट कम है तो और सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो इस तरीके से वो चॉइस फिलिंग में कॉलेज सेलेक्ट करता है, फिर उसके बाद उसको एक प्रोविजनल मेरिट लिस्ट निकलती है, फिर थोड़ी देर के बाद उसकी फाइनल मेरिट लिस्ट निकलती है। बच्चे को डॉक्यूमेंट रीवेरिफिकेशन का मौका मिलता है। फाइनल मेरिट लिस्ट के बाद एक लिस्ट निकलती है, उसमें बच्चे को ये बताया जाता है कि अगर आपकी कोई मिस्टेक है अपने नंबर्स में उसको चेक कर लो, ताकि जो फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी उसके हिसाब से फिर उसको कॉलेज अलॉट होंगे। और जैसे ही कॉलेज अलॉट होता है, जैसे आपको कॉलेज आपने भरा था अपने नंबर के हिसाब से केमिस्ट्री में, तो वो आपको कॉलेज मिल गया, मिस्टर एक्स को कोई ऐसा कॉलेज मिल गया। जैसे ही वो कॉलेज होता है तीन ऑप्शन आ जाते हैं जी। एक आ जाता है फ्रीज, एक आ जाता है फ्लोट, एक आता है नॉट इंटरेस्टेड। अगर आपने फ्रीज को क्लिक कर दिया, इसका मतलब कि आप मान गए मैंने इसी कॉलेज में जाना है, तो फ्रीज हो गया। और अगर आपको लगता है कि नहीं इस राउंड में नहीं अगले राउंड में मैं पार्टिसिपेट करूंगा जी, तो उसने क्या किया कि उसने फ्लोट कर दिया जी, कि सेकंड राउंड होगा तो मैं उसमें पार्टिसिपेट करूंगा। लेकिन एक बात याद रखें, कई बार ऐसा भी होता है कि आज जो आपको कॉलेज मिला था फर्स्ट राउंड में आपने फ्रीज नहीं किया, आपने सोचा मैं सेकंड राउंड में जाऊंगा, तो यह भी हो सकता है कि सेकंड राउंड में आपको कोई कॉलेज ना मिले और जो पहले वाला मिला था वो भी ना मिले। तो ये बच्चे को क्लियर होना चाहिए। तो इसलिए थर्ड जो होता है नॉट इंटरेस्टेड, कि मैं पीएम ट्रिप्लस में इंटरेस्टेड नहीं हूं, फिर देखा जाएगा, यानी कि वो प्रोसेस से बाहर आ जाता है जी। और ऐसे ही जैसे वो फ्रीज कर देता है, तो जैसे ही फ्रीज करेगा ना जी, उसमें तीन सर्कल एक साथ चलते, इंस्टीट्यूशन का सर्कल, AICT का और बच्चे का, तीनों की अपनी टैप है। और इन तीनों टैप पे जैसे ही बच्चे को कॉलेज अलॉट हुआ, वो लॉगिन अपना करेगा, बच्चा देखेगा और उसको एक अलॉटमेंट लेटर आ जाएगा, भाई तुझे ये कॉलेज ये कोर्स सिलेक्ट हो गया, तू मिल गया, एक अलॉटमेंट लेटर मिलेगा। जैसे ही उसको अलॉटमेंट लेटर मिलता है और उस कॉलेज को भी पता लग जाता है कि ये बच्चे को कॉलेज मिला है, और उस कॉलेज की तरफ से बच्चे को वेलकम लेटर आ जाता है कि भाई आपका हम अपना वेलकम करते हैं। उसके नोडल अफसर का नंबर भी दिया होता है, प्रिंसिपल का नंबर भी दिया होता है। वो इसलिए होते हैं कि जाने से पहले बच्चा उनको फोन कर ले कि कौन से सर्टिफिकेट लाने हैं। ये नहीं है केरला में जाना है और वहां जाके पता लगे कि आधे सर्टिफिकेट घर पे छोड़ा है। तो इसलिए वो आप पता करके जाएं, मौसम कैसा है, क्लॉथ की रिक्वायरमेंट क्या है, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, क्लॉथ की रिक्वायरमेंट क्या है, मेडिसिन का कोई है तो ठीक है, एयरपोर्ट से कितनी दूर है, रेलवे से कितनी दूर है, बस स्टैंड से कितनी दूर है, सारी जानकारी आप प्राप्त कर ले, ताकि वहां जाने पे आपको किसी प्रकार की दिक्कत ना हो। इस तरीके से बच्चे जाते हैं और वहां जाके फिर एडमिशन उनका होता है। वो आजकल कोविड है तो ऑनलाइन होता था, अब क्योंकि कोविड नहीं है अब ऑफलाइन एडमिशन होगा और बच्चे ऑफलाइन ज्वाइन करते हैं। और जैसे ही होंगे वो अपना बच्चे करते हैं, उसके बाद उनके जो डॉक्यूमेंट है वो भी वेरिफिकेशन होती है, वेरिफिकेशन के बाद उनका जो है इधर से बच्चों का भी डॉक्यूमेंट वेरीफाई होता है, AICT वेरीफाई करती है और उसके बाद उनको स्कॉलरशिप मिलता है जी। बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ पर एक और कॉलर हमारे साथ हैं, ये कॉल ले लेते हैं। हेलो, आदाब आदाब। हाँ मैं सुन रहा था, डिटेल एनालिसिस दे रही थी। मैं सुन रहा था जो ये एक्सपर्ट्स हैं, मैं डिटेल एनालिसिस ये दे रही थी अबाउट द स्टूडेंट स्कॉलरशिप। मैं इनसे अर्ज करना चाहता हूँ, व्हाट रिक्वेस्ट दैट जो स्टूडेंट्स है, फर्स्ट ऑफ ऑल अवेयरनेस तो होनी चाहिए। उन्होंने बोला अवेयर, वन स्टूडेंट शुड बी टुडे अवेयर अबाउट एवरीथिंग। जो कम है हमारे में, पता नहीं चलती स्कॉलरशिप स्कीम कहाँ कहाँ जाती, किधर जाती, कैसे जाती, कहाँ पहुंचती है जी। इनका ये बेस्ट है मेरा कहना। मगर एक चीज है जो इन्होंने एक्सपर्ट साहब ने बोला कि स्टूडेंट्स को हम देते हैं पर अनम हम देते हैं 30,000 स्कॉलरशिप। बट ये देखना है कि स्टूडेंट्स का कितना आज 2,500 बनता है पर मंथ। आप देखिए महंगाई कितनी है, क्या स्टूडेंट करेगा। इट शुड बी एटलीस्ट डबल देन 30,000 to 60,000, बिकॉज उसको जेब पे भी जो खर्च होना होता है वो तो मैक्सिमम होता है। दूसरी बात है जो कॉलेजेस है, यूनिवर्सिटीज है, उनका अलग अलग पैटर्न है। पैटर्न मीन्स सम आर मेंट ए गुड यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस आर गुड, किम उनका जो स्टैंडर्डाइजेशन है वो वहां पहुंचकर लड़के को पता चलता तो वो क्या बोलते हैं वहां।
ये उस बेचारे को बिकॉज ही इज यंग ही डजंट अंडरस्टैंड बिकॉज ही इज मैच्योर यट ही वहां पहुंचता वहां कुछ और होता है, ये मैंने बहुत देखा है। दूसरी बात, अभी उन्होंने एक खुद ही बोला कि केरला जाएगा, मद्रास जाएगा, कहीं एयरपोर्ट जाएगा, कहीं भी खारिज होना चाहे तो स्कॉलरशिप का इट इज आई थिंक इट इज ए मिनिमल फॉर स्टूडेंट हु विल गो फ्रॉम कश्मीर और जम्मू और लद्दाख टू दैट प्लेस फॉर गेटिंग एडमिशन द स्कॉलरशिप शुड बी बाकी इज द बेस्ट। हमारे वक्त तो ये नहीं होता ही था, हम अपने थोड़े थोड़े वक्त करते थे, कुछ तरीके से चलते थे पेरेंट्सों की वजह। इट इज बेटर, आई डोंट अंडर एस्टिमेट इट, द प्राइम मिनिस्टर हैज डन गुड जॉब, बट येट इट शुड बी इट इज आई थिंक इट इज मिनिमल ज्यूरिंग दीज हार्ड टाइम्स। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया एम के भट्ट साहब दिल्ली से कॉल करने के लिए, हमारे रेगुलर कॉलर हैं भट्ट साहब, कॉल करते रहते हैं। जी जी, तो इन्होंने जिस तरफ हमारा इशारा किया तो उसके बारे में कुछ कहना चाहेंगे आप? हाँ, भट्ट साहब ने बहुत अच्छा सवाल पूछा है, बड़ी अच्छा पॉइंट पूछा है। और भट्ट साहब मैं ये बताना चाहूँगा आपको, पहले नंबर पर आपका कंसर्न तो बहुत ठीक है, लेकिन ये एक किस्म का बच्चे को फाइनेंशियल सपोर्ट सिस्टम है कि उसको हम उसके लिए उसकी मदद करते हैं। नंबर टू, हमारी जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, तो जहाँ भी जो भी इंस्टीट्यूशंस हैं, मैंने आपको पहले भी बताया कि इन इंस्टीट्यूशंस का अगर फी कहीं 40,000 भी है तो इनको 30,000 ही मिलना है, बच्चे ने अपने से कुछ नहीं देना है, क्योंकि हमने इनसे विलिंगनेस ली होती है जी, कि भाई जो एक्स्ट्रा होगा, जो PMSYSS की सीट्स जो होंगी एक्स्ट्रा जो होगा ना, तो आपको AICT से मिलेगा ना बच्चे से मिलेगा। इस कंडीशन में अगर आपने, अभी हमारा जलंधर में एक कॉलेज है उसका अपना फीस 40,000 है, लेकिन हमारे बच्चे से वो 30,000 लेते हैं। तो इसलिए उस तरीके से आपका कंसर्न बहुत ठीक है, लेकिन फिलहाल बच्चे को उस तरीके से उसका पैसा जो है दिया जाता है। इसी तरह प्रोफेशनल में है तो 1,25,000 है, 1,25,000, ये 225 करोड़ रुपीज का बजट है इसका, बच्चे का। ये बहुत बड़ी स्कीम है, बहुत बड़ा इसमें मिलता है। और 1,00,000 रुपया बच्चे को पॉकेट, इसमें देखो अगर बच्चा हॉस्टल में रहता है तो 1,00,000 रुपया, अगर वो PG में रहता है कहीं चार मिलके कमरा लेके रहते हैं तो भी 1,00,000 रुपया, और अगर किसी बच्चे को सपोज करो कहीं, मतलब किसी बच्चे को चंडीगढ़ में मिल गया और वहीं वहां उसकी कोई अंटी रहती है, अंकल रहता है और उसके पास फ्री रहता है, तो भी 1,00,000 रुपया उसको मिलना, उसका हिसाब नहीं देना उसका। बहुत बढ़िया, तो ये ऐसा है कि बहुत अच्छा है और आपका कंसर्न बिल्कुल जायज है कि ऐसा होना चाहिए। लेकिन जबकि स्कॉलरशिप के बारे में, फीस के बारे में गवर्नमेंट की तरफ से चेक है और 1,00,000 रुपया बच्चे को मिल रहा है, तो एक अच्छा फाइनेंशियल सपोर्ट सिस्टम है। बाकी आपकी बात ठीक है, जितना होना चाहिए और भी हो सकता है। थैंक यू प्रोफेसर साहब। हम बात कर रहे थे बच्चों के एडमिशन्स को लेकर, प्रोसेस जो आप बता रहे थे इसमें आपने बताया कि 2 साल पहले उस बच्चे ने 12th पास किया हो, उसके बाद वो एलिजिबल हो जाता है। अब मान के चलिए किसी बच्चे का बैकलॉग आ गया, मान लीजिए उसने 2 साल में क्लियर नहीं किया और 2 साल के बाद वो फाइनली आज पूरा क्लियर करता है, क्या वो एलिजिबल होगा? सर उसका ना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है ना जी, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। पास करने से ये है कि वो दाखिल कब हुआ था जी, आज से 20 साल पहले दाखिल हुआ था, आज आज पास हो गया तो वो तो नहीं होगा ना मसला। वो मैं तो वो है जिस बच्चे ने अभी 20 में एडमिशन ली थी तो 21 एनुअल में पास हो गया। बिल्कुल, सपोज करो एनुअल में नहीं हुआ, बाई एनुअल में पास हो गया, नो प्रॉब्लम, उतना मैनेज हो जाता। उसमें नहीं हुआ 22 में एनुअल में जाके पास हो गया, तो उसको आपको एनुअल का मौका मिल रहा है, बाई एनुअल का मिल रहा है, अगले साल एनुअल का मिल रहा है, लेकिन उससे फिर बिल्कुल ही पास नहीं हो रहा अगर, तो फिर पॉसिबल, तो फिर उसका जो है फिर तो वो डिफरेंट ही हो गया। अब हमारे पास स्कॉलरशिप है, मान के चलते हैं हम BA के लिए जी, 3 साल का कोर्स है, 3 साल के लिए स्कॉलरशिप मिल रहा है। अब पढ़ाई करते करते मान के चले कि 3 साल में बच्चे ने अपना कोर्स मुकम्मल नहीं किया, बैकलॉग में फंस गया और 1 साल और खिंच गया, तो उस 1 साल का क्या होगा? देखिए जो बच्चे का पूरा पीरियड है, टेनोर है 3 साल का कोर्स का, या 4 साल का, या 5 साल का, जो बच्चे ने एडमिशन ली है उसको उस 5 साल का या 3 साल के लिए स्कॉलरशिप मिलना है जी। लेकिन अगर वो 3 साल के बजाय 4 लगाता है जी, तो स्कॉलरशिप 3 का ही मिलना है, ये बड़ा क्लियर है। तो 4th साल उसको खुद पेमेंट, खुद अपने पेमेंट करेगा, नंबर वन। नंबर टू, अगर 1 साल बच्चा रह जाता है किसी कारण, सपोज करो बीमार हो गया, कुछ हो गया, तो 1 ईयर का वो गैप ले सकता है। लेकिन अगर वो 1 साल पढ़े तो 1 साल छुट्टी, 1 साल पढ़े ऐसे करना लगे तो वो भी फिर देखो इसका स्कीम के तहत ये भी देखना पड़ता है कि कहीं कोई ऐसा भी ना हो कि बच्चा पढ़ाई को लाइटली ले
और फिर उसको पढ़ाई की तरफ ध्यान तो उसको देना ही पड़ेगा जी, क्योंकि फाइनेंशियल सपोर्ट सिस्टम मिल रहा है तो पढ़ने के लिए मिल रहा है जी। ये हम बच्चों को भी कहते हैं कि बेटे आप घर से बाहर जाते हो तो ऐसा कोई काम मत करो जिनके कारण पेरेंट्स को शर्मिंदा होना पड़े या फिर हमको सबको भी होना पड़े, क्योंकि आप खाली स्टूडेंट बन के नहीं जाते हो, आप जम्मू कश्मीर लद्दाख का एक विरासत एम्बेसडर बन के जाते हो। तो इसलिए हम इनको समझाते रहते हैं जितना मेरे से होता है जी। और इनका अवेयरनेस के प्रोग्राम चलते रहते हैं, अलग अलग जगहों पर बच्चों के साथ इंटरेक्शन होता है, जैसे हमारा अनंतनाग, बारामूला, कुपवाड़ा, ये सारे श्रीनगर है, डोडा है, रजौरी है, इन जगहों पे कठुआ है, जम्मू है, सारी जगह पे बच्चों के साथ इंटरेक्शन होती है। और इसके अलावा बाहर जो बच्चे गए हुए हैं जी, वहां भी इनकी जाके देखा जाता है फीडबैक जी, कि वहां पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं, कैसा है। लेकिन एक बात पक्की है कि इन बच्चों को बहुत मेहनत करनी पड़ती है, जो घर में सोए हुए नहीं उठते वहां पर सुबह 5 बजे उठ के बैठे होते हैं, रात को 2:30-3 बजे तक प्रोजेक्ट वर्क कर रहे होते हैं, तो बड़ी खुशी होती है। और सर बहुत सारे बच्चों का जो प्लेसमेंट होता है, जॉब लगती है, बहुत खुशी होती है। और जम्मू कश्मीर लद्दाख के बच्चे एक्सेल करके दिखाते हैं, बाहर जाओगे तो कई जगह पूरी टीम ही आपको कश्मीर के बच्चों की मिलेगी, कई जगह पर आपको पता लगेगा कि एकेडमिक्स में बच्चे ने टॉप किया हुआ है, जम्मू कश्मीर का है। इस तरीके से जब देखते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है, और इससे हमें लगता है कि अगर इन बच्चों को अगर और थोड़ा सा जैसे ये प्रोग्राम आज हो रहा है, अगर मैक्सिमम बच्चों को इसके बारे में पता चले, सबसे पता उनको क्या चले कि डॉक्यूमेंट्स अपने टाइम पर उनके तैयार होने चाहिए, नंबर टू कौन कौन से कोर्सेज हैं उसके बारे में उनको थोड़ा सा एक्सपोजर होना चाहिए, उसके बारे में पता होना चाहिए, एलिजिबिलिटी क्या क्या है इसके बारे में उनको पता होना चाहिए बच्चों को, ठीक है। और उनका जो कैरियर के साथ रिलेशनशिप है वो उनको उसको पता होना चाहिए, CUT का, नीट का, JEE का, ये जो कोर्सेज हैं, ऐसे जो कम्पिटेटिव एग्जाम है, नाटा है, चाहे उसका क्लैट का है, इनके बारे में बच्चे को जानकारी होनी चाहिए। अगर ये सारी चीजों के बारे में बच्चे को एडवांस में जानकारी है, मैं आपको यहाँ एक और इम्पॉर्टेंट बात बताना चाहूंगा, इसी स्कीम के तहत हमारे पास 6 सीट जो है वो इसरो में भी है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी जी। तो आप बताइए, आप 3 एरोस्पेस में है, 3 आपके मतलब उसके कम्युनिकेशन में है, बीटेक में, आप बताओ इसरो जैसी जगह पे अगर आदमी को पढ़ने का मौका मिले इससे अच्छा क्या हो सकता है। आपने JEE किया होना चाहिए, आपने मेन किया, एडवांस किया, मैथ होना चाहिए, तो अगर आप उसके लिए एलिजिबिलिटी आपकी बनती है और इधर रजिस्ट्रेशन कराइए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराइए, तो आप बताओ कितना बड़ा पैकेज मिलेगा। और ये भी मैं आपको बताना चाहूंगा इस माध्यम से कि अभी तक कभी वो 6 सीट पूरी नहीं हुई है, 2 ही बच्चे गए थे, एक वो भी भाग आया, गर्मी लगी है इनको। तो मेरा कहने का मतलब है आपको अगर ये अपॉर्चुनिटी मिलती है बच्चे, इसका फायदा उठाना चाहिए। और बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं, हमारे एक व्हाट्सएप जैसे सवाल पूछ रहे थे पैसे के मामले में, एक हमारी उधमपुर की बेटी थी, उसने 4 साल में बीटेक में जो 4 साल में 4 लाख रुपया मिला, उसी में से सेविंग करके वो एमटेक कर रही है। और कई ऐसे होते हैं कि वो ये 4 लाख भी ले जाते हैं और बाकी भी पैसा कम पड़ता है। तो ये बच्चों को बेटे देखना पड़ेगा कि माँ बाप बड़ी मुश्किल से आपको भेजते हैं, बड़ी मुश्किल से पैसा इकट्ठा करके आपको पढ़ाने के लिए करते हैं, आप उनकी हर पैसे का, और सबसे बड़ी बात है उनके पैसे के साथ साथ आपकी जिंदगी अपना कैरियर है। एक साल एक दिन आज इस कॉम्पिटिटिव दौर में अगर आप एक दिन अपनी लाइफ का मिस करते हैं तो बेटे इतनी फास्ट लाइफ है कि आपको दोबारा अपने दोस्तों के साथ जुड़ने के लिए सालों साल लग जाएंगे। बिल्कुल सही। इसलिए मैं हमेशा बच्चों को ये तकरीबन 24/7 मैं बच्चों के साथ रहता हूं। इन बच्चों को हमने 9419144030 कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है, और वैसे ये पूरे इंडिया में है, क्योंकि जब से शुरू से मैं इसके साथ जुड़ा हूं और पूरे इंडिया में बच्चों के साथ होता है, जितना हो सकता है मैं कोशिश करता हूं उन बच्चों को इसके बारे में क्वारीज के जवाब दे सकूं जी। तो मेरा कहने का मतलब हमारी जो ये स्कीम जो है प्राइम मिनिस्टर स्पेशल स्कॉलरशिप स्कीम, एक बहुत ही बेहतरीन स्कीम है जम्मू कश्मीर लद्दाख के बच्चों के लिए। और आज इस माध्यम से, हेलो DD के माध्यम से, दूरदर्शन के माध्यम से, अगर आपके DD के बताने से, DD के माध्यम से बताने से और हमारे समझाने से अगर हमारे जम्मू कश्मीर लद्दाख के किसी एक बच्चे की जिंदगी भी बदल जाए, तो मैं समझता हूं ये बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है, बहुत बड़ा इसके लिए काम है।
बिल्कुल सही, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब। यहाँ पर एक और कॉलर हमारे साथ जुड़े हैं, ये लेते हैं कॉल। हेलो, गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून सर, मैं बांडीपुर से बोल रहा हूँ, मोहम्मद अयूब वार साहब मेरा नाम। मोहम्मद अयूब वार जनाब जी, वार साहब सवाल पूछें। सर सवाल इस तरह है कि मेरा बच्चा है मेडिकल कॉलेज बारामूला में MBBS करता है जी। हेलो सर, मेरा बच्चा GMC मेडिकल कॉलेज में MBBS करता है, पिछले साल इसका सिलेक्शन नहीं हुई, उसका सेकंड ईयर है, और वो बोल रहा है कि इसका कुछ स्कॉलरशिप आ रहा है बच्चों का, लेकिन मैं भी उसको क्वालिफाई करना चाहता हूँ, मगर मैं ऑनेस्टली कहना चाहता हूँ मैं गवर्नमेंट एम्प्लॉई है, मेरी इनकम तकरीबन 6 लाख बनती है, कितनी बनती है? काबिल हूँ, और वो कह रहे हैं कि कुछ बच्चे ला रहे हैं। अयूब साहब आपकी आवाज क्लियर नहीं आ रही है, लेकिन आपने जो सवाल पूछा है वो मेरी आवाज सही आ रही है। आप अपने टीवी का वॉल्यूम पहले बंद कर दीजिए, अपना टीवी ऑफ कर दीजिए या उसको म्यूट कर दीजिए। बिल्कुल बंद है जनाब, बिल्कुल बंद है जी। मैं जानना चाहता हूँ कि क्या मैं क्वालिफाई कर सकता हूँ? आपकी सैलरी कितनी आती है साल की जी? आपकी सालाना सैलरी कितनी है? मेरी सैलरी बनती है 6 लाख के आसपास। ठीक है, 8 लाख तक की स्लैब है, जिन पेरेंट्स की सैलरी 8 लाख तक की है वो एलिजिबल है इसके लिए। और जो दूसरा सवाल आपने पूछा है कि बच्चा ऑलरेडी MBBS में पढ़ाई कर रहा है, उसका दूसरा ईयर है, तो वो एलिजिबल होगा या नहीं होगा वो प्रोफेसर साहब बताएंगे। प्रोफेसर साहब, तो ये भी एक बहुत बड़ा अच्छा सवाल है, और मैंने शुरू में भी कहा था इस स्कीम का जो बेसिक फंडामेंटल्स हैं उनमें पॉइंट्स एक ये भी है कि इस स्कीम के तहत अगर किसी बच्चे ने पढ़ना है तो उसको जम्मू कश्मीर से बाहर जाना है। तो अगर वो जम्मू कश्मीर लद्दाख से बाहर जाके पढ़ता है तभी स्कॉलरशिप मिलता है। तो इसलिए जो बच्चा जम्मू के मेडिकल कॉलेज में अगर MBBS कर रहा है या कश्मीर में कर रहा है वो उसको ये स्कॉलरशिप नहीं मिल सकती, क्योंकि उसको बाहर जाना है। बिल्कुल सही। और नंबर टू, जो आप इनकम की बात कर रहे हैं, आपका 6 लाख रुपीज तक है तो आप इसके लिए एलिजिबल है। अगर आपका कोई और बच्चा जो है जो 12th में पढ़ रहा है या अगले साल आने वाला है तो आप उसके लिए पूरा एलिजिबल है, वो अप्लाई कर सकता है। बिल्कुल। प्रोफेसर साहब, इसमें ये जो हमारे पास सीट्स हैं, तकरीबन 5,000 सीट्स हमारे पास होती हैं जो हर साल बच्चों को दी जाती हैं, क्या इसमें कोई मेल फीमेल रेशियो रहता है कि मेल्स के लिए कोटा फिक्स है? ऐसा है कि इस बड़ा अच्छा आपने ये सवाल पूछा है। इसमें सबसे पहली बात ये है कि कोई ऐसा इसके लिए है नहीं, कोई ऐसा है नहीं कि सबसे पहले जिसने भी इसके लिए अप्लाई करना है, इस स्कीम के तहत अगर कोई भी अप्लाई करना चाहता है जी, तो कोई मिनिमम परसेंटेज नहीं है, वो 12th पास होना चाहिए। That's पहली it. बात ठीक, वो अप्लाई कर सकता है। क्यों? जी. बाकी जो उसकी सिलेक्शन होगी वो मेरिट के हिसाब से होगी। नंबर टू, तो कोई ऐसा नहीं है कि बच्चियां इतनी होनी चाहिए या बच्चे इतने होने चाहिए, ऐसा कुछ है नहीं, क्योंकि सबकी कॉमन मेरिट लिस्ट बनती है। अभी जो बच्चों का हुआ है उसमें इस वक्त तक 9,311 के करीब जो है फीमेल है और 14,213 के करीब मेल है, यानी कि 14,000 जो है 14,000 के करीब जो है 14,500 के करीब लड़के हैं और 9,300-9,400 के करीब जो है लड़कियां हैं। इस तरीके से इनका रहता है, लड़कियों का नंबर और लड़कों का नंबर जी। ये मतलब कोई ऐसा नहीं है कि रेशो बांटी हुई है जी, मगर इस वक्त जो है जो ट्रेंड है वो ये है। बहुत इस तरीके से बच्चे जो है इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। और एक बात मैं और बता दूं कि जिन बच्चों ने 10+3 का डिप्लोमा किया है जी, उनका आज से रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस शुरू हो गया है जी। इसलिए वो बच्चे जिन्होंने इस साल से पीछे 2 साल तक 10+3 का डिप्लोमा किया है वो अप्लाई कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट अपने तैयार अगर उन्होंने किए हुए हैं, जिसके बारे में हमने पहले भी उनको टाइम टू टाइम बताते रहते हैं, तो वो रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस में जाएं। और ये जो सीट्स होती हैं सिर्फ इंजीनियरिंग ही है जिसमें लेटरल एंट्री का एडमिशन भी होता है, मिलता है। बिल्कुल सही। उसमें ऐसा है कि जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास इस साल 1000 स्टूडेंट, फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूं जी, 1000 बच्चे ने इंजीनियरिंग का लिया, लेकिन 1000 में से सपोज करो 800 बच्चे ने कंटिन्यू रखा, 200 के करीब बच्चे उसको छोड़ गए, ड्रॉप आउट। अब क्योंकि ये जो बीटेक की डिग्री है ये 4 साल की है, सो 4 ईयर की डिग्री है, तो 1 साल उसने किया और उसको छोड़ देता है वो, तो बाकी 3 साल स्कॉलरशिप खाली जाएगा जी। तो इसलिए जिन बच्चों ने 10+3 किया होता है जी, उनको लेटरल एंट्री के तहत इसमें एडमिशन मिल जाती है।
जबकि 10+2 वालों का अगर फर्स्ट ईयर है जी, इनका जो है वो सेकंड ईयर शुरू हो जाता है। बिल्कुल सही। नंबर टू, इस साल से नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पे भी PM SSS आ गया है जी, तो कोई भी बच्चा जो है वो एक समय में एक ही स्कॉलरशिप क्लेम कर सकेगा जी, इसलिए जो PM SSS ले रहा है वो कोई और दूसरे स्कॉलरशिप में नहीं जा सकता, ना जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ पर एक कॉलर हमारे साथ हैं, लास्ट कॉल होगा आज के प्रोग्राम का, ये लेते हैं कॉल। हेलो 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 जी, नाम बताइए। नाम जरका है। जरका जी कहाँ से बोल रहे हैं? जरका श्रीनगर से। जी सवाल पूछे। जी सवाल ये कि PMSS का लास्ट डेट क्या है सर? जी बहुत बहुत शुक्रिया। जरका जी सवाल पूछ रही हैं कि इसकी लास्ट डेट क्या होती है, ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस की लास्ट डेट क्या होती है? देखिए, जो इस साल का रजिस्ट्रेशन प्रोसेस था उसका रजिस्ट्रेशन करने का 23 अगस्त लास्ट डेट थी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने का 25 अगस्त लास्ट डेट थी। अब जो उसका चॉइस फिलिंग प्रीलिमिनरी लिस्ट जो है 26 अगस्त को निकल चुकी है, अब जो निकलने वाली है फाइनल मेरिट लिस्ट वो 30th को निकल जाएगी, 31st को तक आप चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। और तकरीबन जो अभी शेड्यूल बना हुआ है 5 सितंबर से लेके 15 सितंबर के अंदर अंदर आपको ज्वाइन करना है। तो जो रजिस्ट्रेशन वाला काम है, यहां तक 10+2 वाले बच्चों की बात है, उनका वो प्रोसेस ओवर हो चुका है, लेकिन जो डिप्लोमा वाले बच्चे हैं उनका प्रोसेस आज ही शुरू हुआ है। अब आज वो उनका शुरू हुआ है, 5 सितंबर तक वो रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो इसलिए बच्चों को टाइम बगैर वेस्ट किए हुए उसके लिए करना चाहिए। और अगर जैसे ये बेटी पूछ रही है सवाल, तो मेरे बेटे ये वाला प्रोसेस तो आपका निकल गया अगर आपने नहीं अप्लाई किया है, मगर अगर आपने इसी साल पास किया है 22 में 12th पास किया है, तो आपको अगले साल भी 23 में मौका मिल सकता है स्कीम के हिसाब से, जैसे स्कीम चलेगी तो आपको वो मौका मिलेगा, तो तब जाकर आप उसके लिए आज से ही अपनी तैयारी करके रख सकते हैं। बिल्कुल सही। आखिर पर कोई मैसेज है आपका देखने वालों के लिए, बच्चों के लिए? मैं जितने भी तमाम लोग जो हमारा हेलो डीडी का प्रोग्राम सुन रहे हैं, पहले तो मैं हेलो डीडी का थैंक्स कर ही रहा हूं, मैं उन तमाम लोगों को ये बताना चाहूंगा जो सुन रहे हैं या नहीं भी सुन रहे हैं, तो जो सुन रहे हैं वो उन तक ये मैसेज पहुंचा दे कि अगर ऊपर भगवान ने, ईश्वर ने, अल्लाह ताला ने हमें किसी मुकाम पे लाया है तो उसके साथ साथ हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी रखी है। और रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि जिन लोगों के कोई समझाने वाला नहीं है, जिन लोगों को कोई रास्ता दिखाने वाला नहीं है, उनके लिए हम उनको गाइड करें, उनको समझाएं, उनके डॉक्यूमेंटेशन में मदद करें, ताकि वो बच्चे जो अदरवाइज नहीं पढ़ सकते वो इस स्कीम का फायदा उठा के एक अच्छा कैरियर बनाए और हमारे जम्मू कश्मीर का, लद्दाख का नाम खाली जम्मू कश्मीर लद्दाख में ही नहीं, पूरे भारत में और पूरे विश्व में रोशन करें। थैंक यू वेरी मच। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहब। प्रोफेसर डॉक्टर अजीत अंग्राल जी, कंसल्टेंट PM SSS JNK एंड लद्दाख, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जहां आने के लिए, और उम्मीद करते हैं आज जो बात हमने की इससे काफी सारे बच्चों को फायदा जरूर होगा। आज के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सर। थैंक यू। तो नाजरीन, ये थे प्रोफेसर डॉक्टर अजीत अंग्राल जी जिनसे आज हमने बात की। इनका नंबर स्क्रॉल में आ रहा है 9419144030। इस नंबर पर आप कॉल करके कभी भी कोई भी क्वेरी ले सकते हैं, कोई भी सवाल पूछ सकते हैं, जवाब आपको मिल जाएगा। आज के प्रोग्राम में बस इतना ही। इंशाल्लाह इसी प्रोग्राम के अगले शुमारे में आपसे होगी मुलाकात। तब तक के लिए आपका और हमारा अल्लाह हाफिज़।